मैं सोनम खान। आइए नजर डालेंगे आज की ताज़ा खबरों पर। देखते रहिए यूपीएन 08 ताज़ा खबरों के लिए बने रहिए यूपीएन 08 के साथ। देखते रहिए यूवीएन 08 ताज़ा खबरों के लिए बने रहिए यूवीएन 08 के साथ। शाजापुर ब्यूरो अकील मोहम्मद की रिपोर्ट। आज शाजापुर मां राजराजेश्वरी मंदिर में आशा उषा और आशा सहयोगी के द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया, जिसमें हमारी 6 सूत्रीय मांगों को लेकर नहीं हुई है। शासन ने 24 तारीख को जो भोपाल में धरना प्रदर्शन हुआ था, उस धरना प्रदर्शन के दौरान हमें सिर्फ आश्वासन दिया था कि हम लोग आपकी मांगे मानने के लिए तैयार हैं, और आज तक हमारी मांगे पूरी नहीं हुई हैं। 15 दिन का समय दिया था। हम सरकार से कहना चाहते हैं कि हमें लिखित में दें और हमारी मांगों को माने। हमें सिर्फ आश्वासन से नहीं मानेंगे, ये हमारी 24 घंटे की चेतावनी है। सरकार अगर हमें लिखित में आदेश जारी नहीं करती है तो राजधानी भोपाल में जाकर उग्र प्रदर्शन करेंगे, जोर शोर से विरोध प्रदर्शन करेंगे, जिसकी जवाबदारी प्रशासन की रहेगी। जिला अध्यक्ष रेखा मालवीय, जिला उपाध्यक्ष मोना प्रजापति, जिला महामंत्री आशा सोलंकी और जिला संचालक सीमा जायसवाल साथ में शाजापुर जिले के सभी ब्लॉक से होलाय ब्लॉक, बैरछा ब्लॉक, काला पीपल ब्लॉक और मोहन बड़ोदिया ब्लॉक से सभी आशा सहयोगी और उषा कार्यकर्ता धरना प्रदर्शन स्थल पर उपस्थित रहे। हम जिले से जिलाध्यक्ष रेखा मालवीय बोल रहे हैं जी। हम लोगों ने यहाँ धरना प्रदर्शन करा है हमारी मांगों के निराकरण को लेके। जी। हम लोगों की लगातार 1 जून से हड़ताल चल रही है। आज 28 दिन हो गए हैं। हम लोगों से कोई वरिष्ठ अधिकारी मिलते नहीं आया अभी तक, जी। है ना। इस चक्कर में हम लोगों की हड़ताल चल रही है और 24 तारीख को हम लोगों ने धरना प्रदर्शन करा था भोपाल में। जी। एक विशाल धरना प्रदर्शन करा था। उसमें एनएचएम ने हम लोगों को ये आश्वासन दिया था कि हम लोगों ने आपकी 6 मांगों में से 4 मांगों को मान लिया है, लेकिन उनका लिखित में कोई हमें पत्रक नहीं दिया था और वो 2 घंटे में देने वाले थे पत्रक, पर वो दे नहीं पाए। और अब क्या हुआ है कि अगर 24 घंटे में एनआरएचएम हमें लिखित में हमारा पत्रक नहीं देंगे तो आज हमने यहाँ धरना प्रदर्शन करा। हर जिले के 52 जिले में धरना प्रदर्शन चल रहा है। कल हम लोग 24 घंटे की उनको वार्निंग देते हैं। 24 घंटे में अगर वो हमारा लिखित में पत्रक दे देंगे तो ठीक है, वरना हम लोग सब धरना प्रदर्शन भोपाल में करेंगे जोरों शोरों से। कल सभी आशा है यहाँ हर जिले में रैली निकाल के रोड पर आके वापस से यहीं रैली निकालोगे? निकालेंगे पैदल यात्रा। पैदल यात्रा करके सीहोर से हमारी बहनें सब भोपाल जाएंगे।